मेरे को जाने दे रे बाबा। वैसे बंदों के पीछे रुकोगे ना भाई आप, हाँ कसम 100% अपने को वो भी जाएगा, अपनों को भी लेके जाएगा वो। चलाने आते नहीं भाई, और 4 व्हीलर चला रहा है भाई। सही रास्ते पे जा रहे हैं ना? पता नहीं यार, ऐसा ही रहता है जब पता नहीं रहता तब। अरे यार। ये देखो अपना डेस्टिनेशन, भोले बाबा जी दिख गए अपने को सामने। जय भोले बाबा। ये इधर से आने का क्या? नहीं रे बाबा, मैं भी ना पहली बार आयला ऐसे ही करता हूँ। रास्ता बहुत मस्त है भाई, अपने को पसंद आया रास्ता। ये थोड़े खड्डे वड्डे है, लेकिन चलता है भाई, इतना तो चलता ही है। कहीं पहुंचना है और वैसे तो रास्ते मिलेंगे ही भाई तुमको। संभल कर चलाओ। देखो भाई क्या नज़ारा है सामने, क्या दिख रहे बाबा। बहुत मस्त। गाँव में स्पीड ब्रेकर वगैरह चाहिए भाई कुछ तो। अरे बाबा, स्पीड ब्रेकर कहाँ तक क्या था? अरे बाबा, अभी तुम रास्तों का बस मजा लो भाई, मजा। ऐसा रास्ता है ना माँ कसम, बहुत मस्त है। अपने को ऐसी ही जगह चाहिए राइड के लिए। ए बाबा पड़ गया रे, लेकिन आराम से राइड करने का भाई। देखो अभी 4 व्हीलर वाला है, तो ये ब्रेक मारेगा ना भाई, बहुत बहुत ब्रस्त, क्या बोलते हैं उसको, बहुत मस्त ब्रेक मारेगा। शिकारी को शिकार मिल गया है। बजरंगबली की जय बोल के चढ़ाने का चढ़ा। क्या मस्त नज़ारा है भाई। ये देखो पत्थर, रुके क्या? आगे रुकते चलो। व्यू मस्त है भाई, सुबह सुबह भाई किधर निकलो ना, ये देखो मामा जोड़ी। ये मस्त है भाई, राइडिंग के लिए भी मस्त है, व्यू अच्छा है। क्या नज़ारा है भाई।
यहीं पे पता चलता है बाइक की पावर है। देखो खड्डा, अरे आते समय अभी भाई अपन मस्त पहले भगवान के दर्शन करके आते हैं। महादेव वाह बाबा की। अरे ऊपर पेट्रोल पंप भी बनाया भाई। गांव के बच्चे आए वीडियो निकालने के लिए ऊपर। ए बाबा ए बाबा ए बाबा ए बाबा ए बाबा बहुत मस्त बहुत मस्त। ए बाबा बंद कर इसको। कौन था? मुझे लगा कोई अपनी पहचान वाला है। हाँ इधर से, अरे इधर से किधर राइट मारेगा रे बाबा? हाँ इधर से मार सकता है मैं राइट। चलो रे बाबा। देखो नाम भी क्या लिखा है, श्री भूलेश्वर पान शॉप वाला। रास्ता देखो भाई कितना मस्त है। ओह सुबह सुबह निकल के ना भाई डेस्टिनेशन पे पहुंच गए ना भाई फटाफट टाइम पे, बहुत मस्त लगता है। ये देखो अब भी गई थी मेरी गाड़ी, देखो इसलिए गाय गड़बड़ नहीं करने का। अबे सामने कुछ दिख ही नहीं रहा है, ये क्या है इधर? और इसको पैसा देना पड़ेगा अभी। कितना पैसा देना पड़ेगा? भाई इधर पैसा देना पड़ता है पार्किंग का। स्कैनर दे मामा। केले मामा। भाई किसी भी मंदिर में के दर्शन करने जाओ ना तुम, रहता ही है पार्किंग का पैसा रहता है, देना पड़ता है भाई। देने का भाई। 10 रुपये से क्या हो रहा है? 10 रुपये से क्या हो रहा है? पार्किंग वार्किंग सब उन्होंने सब ऊपर करके रखे रहता है, इसके लिए वो लेते हैं 10 रुपये 10 रुपये 20 रुपये। 10-20 रुपये से कुछ नहीं होता भाई। अभी देखो ये इधर रुक के क्या हागने बैठे क्या? आराम कर रहे भाई बैठ के। अबे ऊपर ऐसे ऐसे चढ़ाने ना भाई बहुत डेंजर चढ़ाने भाई, बहुत डेंजर। इसने देख लिया अभी क्या है मेरा। ये देखो ये देखो 4 व्हीलर भी बोल रही है माँ कसम बस हो गया। कितना चढ़ाओ, कभी भी सामने से नहीं लगेगा, ऐसा दूर से ऐसा खड्डे में। अरे सही है, जो बताता है ना भाई अच्छा उसी के साथ कुछ न कुछ हो जाता है। चलो कुछ नहीं,
ये देखो, ए भाई, ए भाई, ए भाई, भगा ना भाई, भगा, खत्म कर सीएनजी। देखो अपन आ गए अपने डेस्टिनेशन पे। अभी रिएक्शन देखो तुम बस। अपना फैन भी हो गया ऑन, अपना फैन भी हो गया ऑन। वो भी अपने को लगाने का टू व्हीलर सावली में, क्या किधर सावली में, तो अपन इधर ही लगाएगा भाई। किधर, इधर। $33 किलोमीटर दिखा रहा था भाई, अभी देखो कितना बच गया है, 8:18। 53 किलोमीटर आ गया अपन। और जो 15 किलोमीटर था अपने घर से, टोटल उतना किलोमीटर हो गया। देखो गाड़ी भी गर्म हो गया अभी, देख सकते हो। अभी बाइक भी लगा दिया अभी, वाह कसम, क्या ही खतरनाक है। चलो फिर फटाफट अभी बाइक का इंजन बंद होने तक अपन अपना सेटअप निकाल के दर्शन करके वापस आएंगे। चलो मिलता हूँ अभी दर्शन के बाद।